सर्दी के मौसम में खांसी, नजला, जुकाम अक्सर तमाम अफराद को हो जाया करता है, लेकिन उसके लिए आज एक बहुत ही रेमेडी, एक ऐसी जबरदस्त ये पानी आपने पीना है। ये ऐसा पानी है जो कि आपको अंदर जो है वो मुदाफती निजाम बेहतर कर देगा। सबसे पहले आपने किशमिश लेनी है, 1 चम्मच और आधी चम्मच अजवाइन की, 3-4 लौंगे लेकर इसको इस तरीके के साथ पानी के अंदर आपने डालकर थोड़े 3-4 घंटे के लिए रख देना है। 3-4 घंटे के बाद आप इसको निकाल कर छान कर सिर्फ और सिर्फ पानी आपने पीना है।